गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज सकाल सकाल मुख्य समाचार पुणी थे आप समस्त को बहुत बहुत स्वागत। सबुदिन पर आज सकाल केते गुड़ाए गुरुत्वपूर्ण खबर मजेदार खबर को नहीं मु रूपक आप समस्त को स्वागत करुच्ची आम चैनल ओडिशा प्राइड रे। तो फ्रेंड्स आसतु आगामी किछि मिनिट मध्य आज वीडियो देश विदेश कौन कौन गुरुत्वपूर्ण खबर अच्छी गोटे पर गोटे जानिनबा। समस्त को अनुरोध करी वीडियो को टिके समय दे शेष पर्यंत देखंतु। बास किछि मिनिट मध्य आज सकाल सकाल जहाँ भी सब देश विदेश गुरुत्वपूर्ण खबर अच्छी गोटे पर गोटे आपण माने जानि परिबे। जेते संभव मु चेष्टा करुच्ची कम मिनिट मध्य सब किछि खबर अपडेट आपण मानको दवा पई। तेणु आपण मानको अनुरोध टिके समय दे शेष पर्यंत देखंतु नले सब किछि खबर अपडेट आपण माने पाई परिबे नाही। आ हां फ्रेंड्स वीडियो शेष पर्यंत देखि साला परे आज वीडियो आपण मानको केमति लागिला कमेंट करके अन्य जणाइबा पई अनुरोध। ता सहित फ्रेंड्स वीडियो भल लागिले लाइक करबा सहित अन्य मानक संगे शेयर करिया पई आदो भूलिबे नाही। जो भाई भौणी माने चैनल जदि नवा आस्तांती तळे जो रेड कलर सब्सक्राइब बटन देखुचंती ताको मध्ये प्रेस करनेबे। प्रतिदिन ठीक सकाळे देश विदेशर गुरुत्वपूर्ण खबर अपडेट आम चैनल प्रथमे पाइबा पई। तो चलंतु फ्रेंड्स जल्दी जल्दी वीडियो को आरंभ करिनबा। आसुची बड़ खबर ओडिशार दुई शिक्षकंकु चलित वर्षर जातीय पुरस्कार मिलबा पई जाउची। तेबे शिक्षादान क्षेत्र रे उल्लेखनीय अवदान पाई चलित वर्षर जातीय पुरस्कार पाई चयन होइतिबा देशर 47 जन शिक्षक शिक्षयित्री तालिकार ओडिशार 2 जन शिक्षकों नाम सामिल होइछि। तेबे 2 जन ओडिया शिक्षक हेले बौद्ध जिलार हरभंगार सरसरार सरकारी उच्च प्राथमिक विद्यालयर प्रधान शिक्षकों दायित्व रे थिबा बसंत कुमार साहू और भुवनेश्वर भीमभोई दृष्टिहीन विद्यालयर शिक्षक तापस कुमार महांती। तेबे आसंता सेप्टेम्बर 5 गुरु दिवस अवसर में 2020 जातीय पुरस्कार पाई चयन होइतिबा शिक्षक मानक राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पुरस्कृत करिवे। तेबे कोरोना 19 रे कटकणा जोगु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जरिया रे पुरस्कार वितरण कार्यक्रम आयोजन कराजिबो बोली सूत्ररु जणा पड़िछि। आसुची परवर्ती खबर अनलॉक 4 बंद रहिबो शिक्षानुष्ठान खोलिबो मेट्रो। तेबे अगस्त 31 परे देश में अनलॉक 4 लागू होबा पई जाउछि। एनै मानस मंथन मध्य आरंभ हो जाइछि। तेबे कोरोना संक्रमण बढ़ुथिबारु अनलॉक 4 रे कोन सब खोलिबो एवं कोन सब बंद रहिबो से नै एबेठारु आरंभ हो जाइछि आलोचना। तेबे जीवन यात्रा को स्वाभाविक करिबा पई अनलॉक 4 रे केंद्र सरकार आउ किछि नियम रे कहल करि पारंती बोली जणा पड़िछि। चलचित्र शूटिंग पाई बाट फिटिला गाइडलाइन जारी कले सरकार। तेबे कोरोना महामारी को दृष्टि रखी केंद्र सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर चलचित्र निर्माण और शूटिंग पाई नुआ गाइडलाइन जारी करिसेंती। एहा फଳରେ दीर्घ दिन धरी बंद होई पड़िथिबा चलचित्र निर्माण शिल्प पुनर्जीवित हेबो बोली आशा करा जाउची। सूचना योग्य कि कोरोना महामारी लॉकडाउन कारणरू प्राय वर्ष आरंभरू समस्त प्रकार चलचित्र निर्माण और शूटिंग प्रक्रिया बंद रहितिला। तेबे वर्तमान ठारू एसबु कार्य पुनर्बार आरंभ करा जिवो। पाणीपाग को नहीं आसुची परवर्ती खबर बंगोपसागर लघुचाप आसंता 28 जाए प्रबल वर्षिब। तेबे बांग्लादेश एवं आखपाख अंचल में सृष्टि होइतिबा घूर्णिबलय प्रभाव रे आज सकाळे उत्तर बंगोपसागर एवं तत्संलग्न अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। तेबे आगामी 48 घंटा मध्य यह अधिक घनीभूत हेबा सह अगस्त 28 तारिख पर्यंत समग्र राज्य में प्रबलरू अति प्रबल वर्षार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु जारी एक सतर्क सूचना रे कहा जाइछि। आसुची परवर्ती बड़ खबर डिसेम्बर 31 पर्यंत बढ़िला शेष होइतिबा विभिन्न गाड़ीर लाइसेंस वैधता। ड्राइविंग लाइसेंस फिटनेस परमिट और अन्य डॉक्यूमेंट वैधता सरी जाइतिले हेबो कार्यकारी। तेबे विभिन्न गाड़ीर लाइसेंस वैधता अवधि को डिसेम्बर 31 पर्यंत वृद्धि करिसेंती केंद्र सरकार। मोटर व्हीकल आईन अधीन रे आसुथुबा ड्राइविंग लाइसेंस फिटनेस रजिस्ट्रेशन परमिट और अन्य डॉक्यूमेंट वैधता अवधि शेष हो जाइतिले मध्य सेगुडी को डिसेम्बर 31 पर्यंत कार्य करिवो। तेबे कोरोना भूताणु संक्रमण जोगु देश में सृष्टि होइतिबा परिस्थिति पाई एपरी निष्पत्ति निया जाइतिबार केंद्र परिवहन मंत्रालय पक्षरु ट्वीट करी सूचना दिया जाइछि। एहाको मिसाई तृतीय थर पाई लाइसेंस वैधता अवधि को वृद्धि करिसेंती सरकार। प्रथमे मार्च 30 रे जून 30 पर्यंत तापरे जून 9 रे सेप्टेम्बर 30 पर्यंत लाइसेंस वैधता अवधि को वृद्धि करथिले केंद्र परिवहन मंत्रालय। सीडब्ल्यूसी रो बैठक रे सहमति। तेबे एक वर्ष पाई अंतरीण अध्यक्षा पद संभाळिबे सोनिया गांधी। अंतरीण अध्यक्षा पद रे रहिबे सोनिया गांधी। सीडब्ल्यूसी बैठक रे एनै निया जाइछि चूड़ांत निष्पत्ति। आसंता एक वर्ष पर्यंत सोनिया गांधी अध्यक्षा रहिबे बोली बैठक रे निया जाइछि निष्पत्ति। दल रे डका जाइतिबा गुरुत्वपूर्ण बैठक रे एनै सहमति प्रकाश पाइथिबार मध्ये जणा पड़िछि। तेबे एनै बैठक रे जोर सोर रे कंपन होइथिला। दिन तमाम ए खबर को नहीं चर्चा मध्य जोर धरिथिला। एमिति कि गांधी परिवार नुहे बरं दलर अन्य कोनोसी नेता मध्य कांग्रेस मंग धरिबे बोली चर्चा जोर धरिथिला। तेबे दलर शीर्ष नेतृत्वर आलोचना हेबा परे एपरी निष्पत्ति निया जाइतिबार जणा जाइछि। कोरोना बेले अनादेय ऋण बढ़ी जिबार आशंका। तेबे संकट रे बैंक बिकिबे शेयर।
कोरोना प्रभाव में बैंक गुड़िकर अनादेय ऋण बहुत बढ़ी जबार आशंका सृष्टि होईची। तेबे भविष्यतर पांठी आवश्यकता पूरण लगी बैंक गुड़िक एबेठारु सजग होईचंती। तेबे देशर 4टी बड़ बैंक स्टेट बैंक, पंजाब नेशनल बैंक, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया एवं बैंक ऑफ बरोदा शेयर बिक्री करने उपरे विचार करुचंती। तेबे योग्य संस्थागत प्लेसमेंट QIP जरिया शेयर बिक्री करने उपरे बैंक गुड़िक विचार करुचंती। तेबे चलित आर्थिक वर्षर द्वितीय त्रयमास आर्थिक फलाफल प्रकाश पाइबा परे बैंक गुड़िक एने चूड़ांत निष्पत्ति नेबे। आसुची बड़ खबर, कमारे उत्तर कोरियार शासक किम जोंग उन तेबे दायित्वभार संभाली पारंती तांकर भौणी। उत्तर कोरियार शासक किम जोंग उन को मृत्यु होइतिबा नै खबर मिलिछि। तांकर मृत्यु परे तांकर भौणी किम यो जोंग वर्तमान उत्तर कोरियार शासक हेबे बोली चर्चा आरंभ हो जाइछि। तेबे कोरियार राष्ट्रपति किम डे जोंगଙ୍କ जने पूर्वतन सहयोगी मृत्यु खबर को खंडन करी दाबी करिसेंती जे उत्तर कोरियार शासक किम जोंग उन एबे भी कोमारे अछंती। अनेक थर उत्तर कोरिया गस्तरे जाइथिबा सांबादिक रवि कोली कहिसेंती जे एही देशरे अनेक जिनिस रहस्यमय अवस्था थाए, एमिति कि सेठारे रहुतबा लोक माने मध्य देशरे बा देशर शासकଙ୍କ सह कौन घटुची जानी पारि नथांती। किंतु दक्षिण कोरिया राष्ट्रपति किम डे जोंगଙ୍କ जने पूर्वतन सहयोगी चांग गीत मिनी कहिसेंती जे 2011 मसीहा ठारू उत्तर कोरिया उपरे शासन करुतबा किम जोंग उन वर्तमान जाए कमारे अछंती। आसुची परवर्ती बड़ खबर, जातीय शिक्षा नीति उपरे शिक्षकंकर मतामत रड़िला केंद्र। तेबे अगस्ट 31 सुधा देई पारिबे निजर मतामत। नूतन शिक्षा नीति 2020 लागू करिबा पूर्वरु देशर स्कूल शिक्षक शिक्षयित्री और अध्यक्षक मतामत लड़िला केंद्र शिक्षा मंत्रालय। तेबे मंत्रालय अधीन स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग सचिव अनिता करवाल एने देशर समस्त राज्य और केंद्रशासित अंचलर शिक्षा सचिवों को चिठी लिखिंट। शिक्षक अध्यक्ष माने सरल भाव शिक्षानीतिर प्रति विषय उपरे मत दे पारिबे। परामर्श गुड़िक आसिबा परे एनसीईआरटी रो विशेषज्ञ टीम ताहाको समीक्षा करिबो। जेउ अध्यापकंक परामर्श विचार योग्य हेबो सेगुड़िको आउ थरे आलोचना कराजिबो। सेही अध्यापक मानक सह स्वतंत्र भाव आलोचना हेबो। तेबे कम शब्द रे परामर्श देबाको अनुरोध करा जायछि। निजर अनुभव आधार रे परामर्श देबाको केंद्र शिक्षा सचिव चिठी रे उल्लेख करिसंती। हरियाणार मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर कोविड-19 द्वारा आक्रांत। तेबे हरियाणा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर तांको नमूना कोविड-19 पॉजिटिव होइतिबार कथा सोमवार दिन प्रकाश करिसंती। एथिसह से अनुरोध करिसंती जे जेउ व्यक्ति विशेष तांको संस्पर्श रे आसिचंती सेमाने तुरंत एकांतवास रे रुहंतु। ट्वीट रे मुख्यमंत्री मध्ये लेखि जणिचंती कि आज मु कोरोना भाइरस टेस्ट कराइथिली, मो रिपोर्ट पॉजिटिव आसीथिबार जणा पड़िछि। तेणु समस्त सहकर्मी और सहयोगी को अनुरोध करे कि गत एक सप्ताह पूर्व जेउ माने मो संस्पर्श रे आसिचंती सेमाने परीक्षा कराई नियंतु। मो निबिड़ संस्पर्श रे आसुथिबा व्यक्ति को अनुरोध कि सेमाने तुरंत निष्ठापर भावे क्वारंटाइन रे रुहंतु। एससीबी रे हेबो 250 सज्जा कोविड हॉस्पिटल। तेबे राज्यर सर्वबृहत रेफराल हॉस्पिटल कटकर बड़ डाक्तरखाना एबे कोरोना संक्रमणर हॉटस्पॉट पलटिछि। एपटे गंजाम, खर्दा और कटक रे कोरोनार स्थिति मध्य संगीन रहिछि। एभली समय कटक बड़ डाक्तरखाना रे 250 सज्जा विशिष्ट कोविड हॉस्पिटल पाई सरकार योजना करिथिबार जणा पड़िछि। केउठी ओ किपरि कोविड हॉस्पिटल कराजिबो से संपर्क रे एससीबी पक्षरु एक ब्लूप्रिंट सरकार को प्रदान करा जायछि। तेबे प्रस्ताव अनुसार एससीबी न्यू मेडिसिन कठारे कोविड हॉस्पिटल कार्यक्रम कराजिबो। प्रवासी श्रमिकों को कामधंदा जगैबाकू विभागर उद्यम। वन प्रकल्प बाबदरे जंगल विभाग खर्च करिबो 602 कोटी टंका। तेबे 2020-21 आर्थिक वर्ष रे राज्य जंगल और परिवेश विभाग 602 कोटी टंकार वन प्रकल्प कार्यकारी करिबो। तेबे आज महात्मा गांधी नरेगा बा मनरेगा संयोजन कमिटी यही प्रकल्प गुड़ी को मंजूरी देइछि। प्रथम थर पाई चलित वर्ष यही अर्थरे जंगल रास्ता मरामती करिबा पाई स्थिर करा जायछि। या सहित 40,000 हेक्टर परिमित अंचल रे चारा रोपण पाई लक्ष्य मध्य धार्य करा जायछि। मनरेगा योजना रे जंगल वृद्धि, जैव विविधता, जैव मंडलर सुरक्षा पाई पदक्षेप निया जायछि। ए संपर्क रे सूचना देई जंगल और परिवेश मंत्री विक्रम केसरी आरुख कहिसंती कि चलित वर्ष कोविड महामारी समय बहु संख्यक प्रवासी श्रमिक माननको कामधंदा और जीविका जगाई देबा दिगरे राज्य जंगल विभाग एपरी व्यापक कार्यक्रम हाथ को नहीं। ट्रम्प को प्रचार पाई मोदी भिडियो। तेबे अमेरिका रे थिबा मूल भारतीय
तथा प्रवासी भारतीयों को प्रभावित करने पाई मोदी ट्रम्प को वीडियो शेयर करिसेंती अमेरिका राष्ट्रपति जड़े वरिष्ठ उपदेष्टा। तेबे अहमदाबाद रे होइथिबा हाउ दी मोदी कार्यक्रम एक भाषण को एही वीडियो रे स्थान दिया जाइछि। एही वीडियो रे मोदी डोनाल्ड ट्रम्प और अमेरिका को प्रशंसा करुवा बेले ट्रम्प मोदी और भारत को प्रशंसा करुछंती। सेहीपरि अमेरिकीय भारतीयों को प्रभावित करने पाई आगु को दुईटी बॉलीवुड स्टाइल रे दुईटी वीडियो जारी करा जिवो बोली मध्य सूचना दिया जाइछि। ऑनलाइन ले घरे रही पाठ पढ़ाइबे दिव्यांग अध्यापक। कटकणा समय रे कॉलेज आसीबा नुहे बाध्यतामूलक। तेबे ऑनलाइन ले घरे रही पाठ पढ़ाई परिबे दिव्यांग अध्यापक माने। कटकणा समय रे कॉलेज आसीबा बाध्यतामूलक नुह सेमानंक पाई। तेबे ए नै राज्यर समग्र डिग्री कॉलेज रो अध्यक्ष को चिठी लिखिचंती उच्च शिक्षा सचिव। ऑनलाइन क्लास बेले कॉलेज जावाको आवश्यकता दरकार नहीं। तेबे कोरोनार स्थिति न सुधरिबा पर्यंत घरे रही पाठ पढ़ाइबे पारिबे बोली दिव्यांग अध्यापक बोली सूचना आसुची आजिर सबुठारु बड़ एवं शेष खबर। मानव प्रेमी मृत्यु मामला रे हेबो लाई डिटेक्शन टेस्ट। तेबे पत्नी विद्याश्री बंधु विकास एवं पपुंक समेत 4 जनक बयान को पुणी थरे परीक्षा करिबो क्राइम ब्रांच। तेबे समाजसेवी आदित्य दास मृत्यु मामला रे खोलताड़ करुथबा क्राइम ब्रांच थलकूल पाउनथबा बेले लाई डिटेक्शन टेस्ट करिबा पाई मनस्थ करिछि। तेबे तदंत घेरे थिबा समस्त व्यक्ति लाई डिटेक्शन टेस्ट पाई फोरेंसिक डिपार्टमेंट को आवेदन करिछि क्राइम ब्रांच। तेबे जीआरपी पुलिस परे क्राइम ब्रांच मामलार तदंत करुछि। एपटे पुओ को न्याय मिलिनी अन्यपटे सोशल मीडिया रे अपप्रचार करा जाउथिबारु मर्माहत होई पडिचंती मृत आदित्य दासंक बापा माँ। तेबे एक वीडियो वार्तारे सेमाने अभियोग करिसेंती कि आदित्य दासंक बापा माँ खाइबाकू पाउनाहांती, बिजुली बिल देई पारुनाहांती बोली किछि लोक मध्य अपप्रचार चलाई सेमानकू बदनाम करुछंती। तेबे गोटिए पटे आदित्य दासंक परिवार न्याय दाबी करुथबा बेले क्राइम ब्रांच हातरे किछि ठोस प्रमाण मध्य पड़ी नाही। तेणु अन्यपटे जो मानू तदंत परिसर को निया जाइछि सेमाने बयान बदलाउथिबार मध्य सूचना मिलिछि। तेणु एभली स्थिति रे लाई डिटेक्शन टेस्ट उपरे भरोसा करिछि क्राइम ब्रांच। तेबे एहा केते लोकंक पई बा सेमानक पई केते फलप्रद हेबो दयाकरी आपण माने निज निजर मतामत कमेंट बॉक्स रे जणिया पई अनुरोध। बस एइतला फ्रेंड्स आज सकाल सकाल देश विदेश केते गुरुत्वपूर्ण खबर आपण मानकर जानिला भलिया खबर। आशा करूछि वीडियोटी निस्ताबरे आपण मानकु भल लागिथिबो। जदि फ्रेंड्स वीडियो भल लागि थाए ए पर्यंत जदि वीडियो को लाइक करनांती समस्त निज आडू गोटे लाइक करनियंतु। आपण समस्तंको लाइक कले मते बहुत खुशी लागे। एमती आगो वीडियो बनया पई मध्ये बहुत भल लागे। तेणु निस्ताबरे फ्रेंड्स जदि प्रकृत रे आपण मानकु वीडियो भल लागुछि हृदय गोटे लाइक करनियंतु। अन्य मानक संगे वीडियो को शेयर करिया पई आदो भूलिबे नाही। चैनल जदि नुआ आस्थांती तळे जो रेड कलर सब्सक्राइब बटन देखुचंती ताकु मध्ये क्लिक करी साइड रे ऑल नोटिफिकेशन मध्ये प्रेस करनियंतु। काली पुनी ठीक एही समय देश विदेश रो आउ केतेक नुआ नुआ खबर सहित आपण मानक सह देखा हबो। सेतु जे विदाय दियंतु। धन्यवाद।